ये दोनों भाई बहन एक साथ रहते थे। दोनों मिलकर घर का काम करते और एक दूसरे का ध्यान रखते। एक दिन तोता पानी लेने के लिए जाता है और नलके से पानी भर ही रहा होता है, तभी वहां पर जानवरों को पकड़ने वाली गाड़ी आ जाती है और वो लोग तोता को भी पकड़ लेते हैं और अपने साथ वहां से कैद करके ले जाते हैं। चिड़िया अपने भाई को ढूंढने निकल जाती है, तभी एक बकरी चिड़िया को सब कुछ बता देती है, जिसके बाद चिड़िया एक सफेद बैल से मदद मांगती है, जो जाकर उन सभी लोगों को डराकर भगा देता है, जिसके बाद चिड़िया तोते के पास जाती है और उसे पिंजरे से आजाद कर देती है। उसके बाद दोनों भाई बहन अपने घर लौट आते हैं, लेकिन चिड़िया रो रही है क्योंकि कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता।